जय जगन्नाथ सिमिलपाल पार्ट 2 को समस्त को अनेक अनेक स्वागत। तो गत भिडियोटी आम ये सारी बरहीपाणी आम जा जोरंदा वाटरफॉल जोटा कि एक बहुत सुंदर वाटरफॉल सिमिलपाल भितर आमको घंटे रू 1.5 घंटा समय लगी जापे। आठू हम 70-18 किलोमीटर दूरता। तो स्टार्ट करवा आज ब्लॉग। ये कौन धरतु जोर रे अदा देखिए चॉकलेट नेल जहाँ मुझे आगुरी कहती सिमिलपाल भितर अनेक छोट बड़ गाँ रही पंचायत ग्राम पंचायत रही। आते टूरिस्ट गाड़ी कौन भितर आसे से जो आदिवासी पिलाने से किसी पाइबा आशार चॉकलेट बा बिस्कुट दौड़ी आसती गाड़ी पाखक। तो निश्चिंत जो मैंने आसुँच किसी सांगरे किसी चॉकलेट बिस्कुट नहीं कि निश्चिंत आसती या भितर को। जोरंदा जलप्रपातर उच्चता 493 फुट। मानसिक शांति सेठी जोरंदा जलप्रपात जेउटी। दयाकोरी मत अपरिष्कार करंतु नाही। जोरंदा जलप्रपात बढ़िया कथाटी लिखाई। आगु को आउ गोटे बढ़िया कथा लिखाई। सुंदर तृप्तिर अवसाद नाही जेते देखुथिले नुआ दिशु थाई दूररू थाई प्राकृतिक सौंदर्य उपभोग करंतु। बहुत ही सुंदर है परिवेश आउ अवर्णनीय। ये निज आखिरे न देखिले कहीं भी विश्वास करहबनी कि एमती जगह अच्छी सिमिलपाल भितर। तो जो मैंने प्रकृति प्रेमी बा प्रकृति को भल पाती निश्चिंत आसतु सिमिलपाल आ ये सब जगह बुलिकी जातु। बहुत ही बढ़िया जगह। आमर जो नदी रही बुढ़ा बड़ंग नदी तार सृष्टि यही जोरंदा जलप्रपात मु जूम कर देखिपे केते सुंदर जलप्रपात। ये बहुत ही सुंदर है आखिरे न देखिले विश्वास हेनी। चारिआडे सुउच्च पहाड़ मझिरु झरनाटी बही चलती जोरंदा। आहरी ऊपर को जीवा ऊपर आउ गोटे व्यू पॉइंट अच्छी। तो यहीपट साइड रे पूरा भैलीटा अच्छी माने जहाँ को कहते अलग प्रकार देखा।
जोरंदा वाटरफॉल बहुत ही सुंदर वाटरफॉल सिमिलपाल डेन्स फॉरेस्ट भितर आउ ये जंगल भितर आसी बाट जो आसुचे सी आहरी रोमांचकर आ ये जगार पहुँचला पर से जो रास्तार माने रास्तार जो कष्ट ये पूरा मेंटी जाऊँगी जगार पहुँचला पर ये जिते समय अतिबाहित कले भी जना पड़ोनी बहुत ही शांत परिवेश बहुत ही बढ़िया परिवेश तो कमेंट निश्चित जनातु जगह केमती लगिला। जोरंदारू फेरी बर्तमान आम पहुँची जाइए पुणी बरहेपाणी रे से होटेल जो होटेल आम देखी थे लास्ट ब्लॉग आम ये पोड़ा चिकेन खाई से जगह तो जेहेतु लंच टाइम हो गला आम किसी लंच करवा और लंच करी पुणी जा बरहेपाणी वाटरफॉल। होटेल पूरा माटी घर ऊपर चाल छपर अच्छी आ गोबर लिपाई बहुत ही सुंदर परिवेश आ पूरा परिष्कार अच्छी होटेल टी। तो बाहर अपेक्षा होटेल भितर बहुत ही ठंडा परिवेश बहुत ठंडा लगुच जेहेतु चाल घर ये बर्तमान बड़ा बड़ी चली आम मगेजु सादा थाली ता सहित ये देसी चिकेन अंडा आमलेट एसब मिलूँ। ये होटेल आम खाइले ये बांगीरपोची छकरे अच्छी ये खाइबार 2-3 होटेल अच्छी टूरिस्ट मैंने खाती खाइबा थिला बहुत ही बढ़िया 100 टंका सादा थाली मिल तरकारी भजा आउ पापड़ चिप्स बहुत ही भल था मिल आउ देसी चिकेन प्लेट एक्स्ट्रा 200 टंका अंडा आमलेट 30 टंका तो रेट हिसाब से ये जगह खाइबा थिला बहुत बढ़िया। एबे आम जाऊे बरहेपाणी वाटरफॉल जोटा कि आउ एक मुख्य आकर्षण सिमिलपाल भितर आ बहुत ही सुंदर जगह यहाँ मात्र से होटेल रु 3-5 किलोमीटर भितर रु ये जो रास्ता आम जाऊे ये बहुत ही विपद संकुल रास्ता रही बहुत सावधानतार सहित ये रास्त जावाक पड़ो। आउ टे पाखक जावा वाटरफॉल एपटे बुलिकी सेपटू जावा से पाख देखा जाए ना आ ये दुईटी जाक झरणार पाखक जावाक कौन प्रकार बाट ना दूर ही थी तार प्राकृतिक सौंदर्य उपभोग करने को पड़े आ जो पर्वतमाला बरहेपाणी वाटरफॉल बाहरी से पर्वतमालार ना है मेघाशुणी पर्वतमाला आ गोटे ईस्टर्न घाट्रे आसूची तो ये है बरहेपाणी वाटरफॉल आउ किसी कहबार नहीं जगह विषय ये सब आखिरे देखले ही विश्वास योग्य जगह बहुत ही सुंदर जगह और जगह विषय किसी कहबी एति कहबी जो माने सिमिलपाल के आसी ना प्रकृति को भल पाती निश्चिंत आसतु। बर्तमान आम जा चहला अभिमुखे आशा से किसी वन्यजंतु देखार सुजोग मिलू
तो आम तो सका जेपर्यंत बुलूँ एपर्यंत कौन वन्यप्राणी वन्यजंतु आम रास्तार एपर्यंत देखार सुजोग पाईना आउ चहला है आज आम शेष डेस्टिनेशन आम पशि जसीपुर पटू आम कभर कले दुईट एपिसोड्रे व्हिस्की वाटरफॉल बरहीपाणी जोरंदा आउ यहाँ शेष डेस्टिनेशन चहला। चहलार गोटे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिस रही आउे पर्यटक मैंने वन्यजंतु देखापी ये तार बाड़ लगी बारिकेड रही आउ गोटे सुंदर वाच टावर टे अच्छी ऊपर को जाकि वन्यजंतु को देखापी तो जो सामने देखुं घरटी ये थिला राजा उआस राजा बंगला आउ बर्तमान ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिस भाव में व्यवहार होउछि। तो आज दिन बहुत ही बढ़िया कटला। प्रथम जाता आम व्हिस्की तापर जोरंदा तापर बरहीपाणी आ बरहीपाणी आम लंच कले सबकि बहुत ही सुंदर आ बहुत ही बढ़िया अनुभूति जहाँ आम कथा होलु फॉरेस्ट वाला सहित ये 34टी बाघ समुदाय अच्छा ताधर 500टी छोट अच्छा तो अनेक प्रजातिर पशु पक्षी बाघ सरीसृप सिमिलपाल भितर अच्छा जहाँकि आम छोट बेले बही पढ़ी थे आज भी से ही बाजा बाजुची किंतु आम 150 किलोमीटर पाखापाखि बुलिलु आम ना गोटे हरिण देखा पाइलु रास्तार आउ बाघ तो बहुत दूरर कथा तो किसी लोग कहते कि सेपटे पिठावटा पटे आसले सेपटे बाघ देखा मिल केते दूर सत केते दूर मिछ सेपटे आसिले जना पड़ो आम जसीपुर पटू एंट्री कलु आ पुणी एपटे आम बैक करूँ तो से जहाँ भी हो ये थिला किसी कथा सिमिलपाल विषय वन्यजंतु तो आम किसी देखा पाइलुनु एत बाट बुलला पर भी आ गोटे दुखर कथा निश्चिंत दुख लगिला बहुत देखिकी चारिआडे निआं जलुची आउ बहुत जगार निआं जलुची एपर्यंत भी जलुची देखिथिबे वीडियो रे एमती सब पड़ी आ धुआं भी एबे उठुची तो ये बहुत दुख लगिला देखिकी जिनसटी आउ सेति प्रति किसी सचेतनता रहिबा दरकार जो लोक माने जो गाँ माने भितर अछंती तो सरकार को एथिप्रति किसी दृष्टि दबा निहाती आवश्यक रही। तो ब्लॉग सारी समय है समय बर्तमान 4टा आम एठू बर्तमान बाहर पुणी जसीपुर पटू आम एठू पाखापाखि घंटे 1.5 घंटा समय लगी जंगल भितर तो जदि वीडियो पसंद आसी गोटे लाइक करूँ आउ जो मैंने चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करूँ पुणी देखा आउ किसी नुआ जगार नेक्स्ट ब्लॉग रे। जय जगन्नाथ।